तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको सुनाया अभी ये सभी साउंड इफ़ेक्ट आप भी फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों, आपको बता दूं, ये सभी साउंड इफ़ेक्ट नॉन कॉपीराइट है। इस साउंड को आप अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं, कोई भी कॉपीराइट का क्लेम नहीं आएगा। तो दोस्तों, अगर आपको भी ये सभी फ़नी साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड करना तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, एक एक प्रोसेस को समझिए, उसके बाद आप भी ये सभी साउंड इफ़ेक्ट फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को ना बड़ा करते हुए आपको बताएं कि ये साउंड इफ़ेक्ट कैसे डाउनलोड करते हैं। तो दोस्तों, उसके लिए हमें आ जाना है अपने प्ले स्टोर में। तो जैसे कि मैं आ जाता हूँ अपने प्ले स्टोर में। अब दोस्तों, प्ले स्टोर में आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट। अब देखिए दोस्तों, कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट सर्च करने के बाद आपको सबसे ऊपर में दिख रहा होगा ये वाला, इस वाले पे आपको टैप करना है दोस्तों। ठीक है, इस पे टैप करने के बाद दोस्तों, मेरा पहले से इंस्टॉल है, आपको इंस्टॉल कर लेना है। और इंस्टॉल करने के बाद सिंपली से इसको ओपन कर लेना है। और उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, ओपन होते ही ये आपके सामने सभी साउंड इफ़ेक्ट आ जाएगा। देखिए दोस्तों, जैसे कि मैं आपको चला के दिखा दूं, ये देखिए दोस्तों, 100 से भी अधिक साउंड इफ़ेक्ट हैं दोस्तों, जो आप सभी फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। वो सभी साउंड इफ़ेक्ट हैं दोस्तों, जो आप वीडियो में सुनते होंगे। ये देखिए दोस्तों। तो जाइए दोस्तों, फटाफट से डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड कीजिए और मज़े लीजिए। तब तक के लिए दोस्तों इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल टेक्निकल ज्ञान BR को। जय हिंद।